तूने पुकारा है तो नंगे पाँव ही चले आएंगे, हवाओं का रुख नहीं देखेंगे तेरे इशारे के बाद। इमरान खान इतने मकबूल लीडर हैं कि टिकटॉक पर अकाउंट बनाते ही 6 दिनों में इमरान खान के टिकटॉक पर 60 लाख से ज़ायद फॉलोअर्स मुकम्मल हो चुके हैं, जिस पर पूरी दुनिया में वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम कर दिया है। इमरान खान के साहिबजादे कासिम और सुलेमान भी खामोश ना रह सके और उन्होंने अपने वालिद को पैगाम दिया कि डैड, आपने तो टिकटॉकर्स को भी पीछे छोड़ दिया है।